Over the past 4 years, I've created over 100 videos documenting my life on YouTube. But there's been one thing तो राम राम दोस्तों, हम लोग रुके थे मुजफ्फरपुर में चाय पीने के लिए। चाय पीने के बाद हम गाड़ी का शीशा साफ करने लगते हैं। शीशा साफ करने के बाद कुछ देर आराम करने लगते हैं। आराम करने के बाद हम लोग निकल देते हैं आगे के लिए। और भी नेपाल यहाँ से 280 किलोमीटर बाकी था। तो आगे आने के बाद हम लोग रुक जाते हैं पेट्रोल पंप में। तो हम लोग डीजल यहाँ मैसेज के द्वारा लिया जाता था। डीजल मैसेज होने तक चले थे हम लोग कुछ खाने के लिए। खाने के बाद आ जाते हैं फिर से पेट्रोल पंप में, हम लोग का डीजल मैसेज हो जाता है। तो डीजल मैसेज होने के बाद हम चले जाते हैं फिर से गाड़ी में और हम लोग सोने का तैयारी करने लगते हैं। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में।